સાથે સિવિલ ડિફેન્સના માધ્યમથી આપણા નાગરિકો કોઈપણ જે प्रतिकूल પરિસ્થિતિઓ છે કે રાષ્ટ્રીય પરિસ્થિતિઓ હોય કે અન્ય કોઈ પણ પરિસ્થિતિઓ હોય તો એ પરિસ્થિતિઓમાં એક નાગરિક તરીકે આપણો ઇમિડિયેટ રિસ્પોન્સ હોય શકે એ સંદર્ભે સિવિલ ડિફેન્સ તરફથી તાલીમો આપવામાં આવી રહેલી છે જિલ્લામાં આજે પણ અલગ અલગ ત્રણ લોકેશનો ઉપર મોક ડ્રિલ અને તાલીમનું આયોજન કરવામાં આવેલું છે સાથે સાથે આપણે જાણીએ છે 8 વાગેથી આપણે બ્લેકઆઉટનું પણ પ્રેક્ટિસ તમામ લોકો કરવા જઈ રહ્યા છે ત્યારે તમામ નાગરિકો એમાં સહભાગી બને અને પોતાનો રિસ્પોન્સ એક નાગરિક તરીકેનો શું હોઈ શકે એ પણ સુનિશ્ચિત કરે અને સાથે સાથે કોઈપણ પ્રકારની અફવાઓ વગેરેથી પણ દૂર રહે मॉक ड्रिल चल रही है इसमें अलग अलग जो प्रशासन के विभाग हैं उन अलग अलग, अलग विभागों के द्वारा ड्यूटी का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है एक विस्तृत माइक्रो मैनेजमेंट जो है वो कलेक्टर साहब के ऑफिस के द्वारा किया गया जिसमें हर एक डिपार्टमेंट की अलग अलग, अलग भूमिका निर्धारित की गई है और उस भूमिका के तहत यहाँ ड्रिल में जो बड़ी संख्या में वॉल्टियर्स आए हैं उन वॉलंटियर्स को भी अलग अलग विभागों के साथ संकलन करवा करके एक हर एक विभाग का क्या, क्या कामगिरी है उससे परिचित कराया जा रहा है और मॉकड्रिल बहुत अच्छे तरीके से संचालित की जा रही है जैसा आप देख रहे हैं इसमें हमारे वॉल्टियर्स को और रेस्क्यू और कैजुअल्टी वैक्यूशन के लिए हमको यहाँ आर्म्ड फोर्सेस का भी स्पेशली जो कर्नल साहब हैं इनकी टीम का भी समर्थन मिला है तो ड्रिल चल रही है होपफुली हम लोग बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे वो जैसे जैसे आप देखेंगे अभी मॉकड्रिल अभी अपने इनिशियल फेज में है जिसमें सबको उनकी भूमिका का आवंटन किया जा रहा है कि किसकी क्या भूमिका रहेगी वॉलंटियर्स को इनवाइट किया जा रहा है जो ट्रेन वॉलंटियर्स हैं ऑलरेडी और हम लोग जो जैसे मैंने पहले ही बताया था जो स्टूडेंट पुलिस कैडेट है हमारा एस उसमें जो लड़के अभी अठारह से इक्कीस साल की उम्र से ज्यादा हो गए हैं उनको भी हम इन्वॉल्व कर रहे हैं और इन टीमों के साथ जोड़ रहे हैं तो जैसे जैसे मॉकड्रिल आगे बढ़ेगी आप बाकी फेजेस को भी देखेंगे Namastê.